कि जिसने अम्ब्रेला आबशार नहीं देखी उसने कुछ भी नहीं देखा। इस्लामाबाद से 2.5 घंटे और हवेलियां से 25 मिनट की मुसाफत पर वाक़ई ये कुदरती आबशार देखने वालों को रूह तक सरशार कर देती है। आपको इस आबशार की सैर करवाते हैं इस रिपोर्ट से। हवेलियां से फकत 25 मिनट की मुसाफत पर वाक़े अम्ब्रेला आबशार कुदरत का अनमोल तोहफा है। बुलंदोबाला पहाड़ से गिरता पानी जहां आंखों को खैरा करता है, वहीं हसीन मनाजिर देखने वालों को अपने शहर में जकड़ लेते हैं। गहरी आबशार तक पहुंचने के लिए स्याहों को रस्सी का सहारा लेना पड़ता है। कठिन सफर तय करने के बाद स्याह यखबस्ता पानी में डुबकियां लगाना हरगिज नहीं भूलते। बहुत खूबसूरत जगह आप देख सकते हैं, मेरे पीछे आबशार है, लोग नहा रहे हैं। मुश्किल रास्ता है लेकिन यहाँ पे आके तमाम थकावट दूर हो जाती है इस खूबसूरत जगह को देख के। हवेलियों के इस मकाम पर कदम जकड़ देने वाले मनाजिर जा बजा देखने को मिलते हैं। मकामी अफराद का कहना है कि अगर हुकूमत थोड़ी तवज्जो दे तो यहाँ सियाहती सरगर्मियों में इजाफा हो सकता है। ज़िया मुमताज, हम न्यूज़, हवेलियाँ।